अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट तसव्वुर खान और आप देखें मेरे यूट्यूब चैनल हाउ टू डू द बिजनेस। mazda 35 पेश खिदमत है और आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ। तो mazda मौजूद है जी फैसलाबाद लाहौर के रजिस्ट्रेशन 16 फुट बॉडी फौजी फ्रेम और 5 हिस्सा डुच बस की फाइल नंबर लगा हुआ है जी। डॉक्यूमेंट्स पुरानी फाइल भी आपको साथ मिल जाएगी। अगले टायर न्यू डलवाए गए हैं, पीछे तकरीबन 60-70% हैं। तो जिस भाई को चाहिए ओनर का नंबर और गाड़ी की डिमांड